بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها وجعلنا من لدنك وليا وجعلنا من لدنك نصيرا الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما فرمایا قتال کریں اللہ کی راہ فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ کن لوگوں سے قتال کریں الَّذِينَ يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ وہ لوگ جنہوں نے آخرت کے بدلے دنیا کی زندگی خرید لی اور دنیا کی حیات سے جنہوں نے پیار کیا سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جہاد مملکت اسلامیہ کے فرائض میں سے ہے جہاد ایک قومی فریضہ ہے انفرادی نہیں کہ کسی ایک فرد پہ جہاد فرض ہو گیا اور باقی نہیں بلکہ جہاد کی فرضیت جو ہے وہ قومی ادارے یعنی اس ادارے پہ جو ملک کو چلاتی ہے جسے آپ حکومت یا گورنمنٹ کہتے ہیں اس پہ عائد ہوتی ہے دوسری بات یہ ہے کہ اگر کہیں ظلم ہو رہا ہے زیادتی ہو رہی ہے یعنی ان لوگوں کے خلاف لڑنا ہے جنہوں نے دنیا کی زندگی اختیار کی آخرت کو چھوڑ کر تو وہ یقیناً وہ لوگ ہوں گے جو دوسروں کے حقوق غصب کرتے ہیں ناجائز وسائل سے دولت جمع کرتے ہیں لوگوں پہ ظلم اور جور و جفا روا رکھتے ہیں اللہ کی مخلوق کو تنگ کرتے ہیں لوگوں کو اللہ کی غلامی کی اجازت نہیں دیتے بلکہ اپنا ذاتی غلام بنا لیتے ہیں اور ان کے حقوق ادا نہیں کرتے ان پر ڈاکہ ڈالتے ہیں تو اس کی تعین کرنا کہ کون لوگ ایسا کر رہے ہیں یہ بھی حکومت وقت کی ذمہ داری ہے آج شاید ان مسائل کو سمجھنا ہمارے لیے آسان نہ ہو اس لیے کہ خود ہمارے حکمران اور ہماری حکومتیں سارے وہ کام کر رہی ہیں جن کے خلاف مسلمانوں کو قتال کرنا چاہیے جہاد کرنا آج ہم ایسی مصیبت میں پھنس گئے ہیں اور دین سے اتنے دور چلے گئے ہیں
कि हमारे मुक्तदर हल्के और जिनके पास इख्तदार और इख्तियार आ जाता है वो खुद मुल्क को लूटने, गुरबा और बेकसो बेबस लोगों के खूब कसब करने, कौमी खजाने को लूट कर ले जाने में दूसरों से ज़्यादा सरगर्म अमल नजर आए। तो हकीकतन इस्लाम बुनियादी तौर पर हुकूकुल इबाद पे बहुत ज़्यादा ज़ोर देता है। इस्लाम की बुनियाद अल्लाह जल्ला शानू के हुकूक और उसके साथ उसके बंदों के हुकूक की बजावरी पर। सुफरमा किताल करो, जंग करो, लड़ो उन लोगों के साथ जिन्होंने महज दुनियावी मफादात के लिए हक को पसे पुश डाल दिया है और लोगों पे जुल्म रवा रखते हैं, लोगों का माल लूटते हैं, लोगों की जानें ज़ाया करते हैं, लोगों की आबरू लूटते हैं और लोगों को अपना बेबस और मजबूर ग़ुलाम बना के रख दिया है। क्योंकि ये ऐसे लोग हैं जिन्होंने आखरत को छोड़कर महज दुनियावी मफादात और ज़ाती मफादात को के रास्ते को अपनाया है। अब इस सूरत में वमन युकातिल फ़ी सबीलिल्लाह, जो कोई अल्लाह की राह में किताल करेगा और जो हुकूक अल्लाह ने मखलूक को दिए हैं उनके वो हुकूक दिलाने के लिए मैदान जहाद में उतरेगा, फयुक्तल और यगलिब, वो शहीद हो जाए या फतेहमंद हो जाए। फसौफ़ नोती अजरन अजीमा, वो ज़िंदा बच जाए जिहाद से तो भी और शहीद हो जाए तो भी अल्लाह करीम उसे बहुत बड़ा अजर अता फरमाएंगे। अजरन अजीमा, बहुत बड़ा अजर अता फरमाएंगे। हर नेकी का अजर अल्लाह करीम फरमाते हैं कि उससे कई गुना ज़्यादा अता फरमाया जाएगा। बंदा जो अमल करता है वो अपनी हैसियत के मुताबिक करता है, अल्लाह करीम उस पर जो अजर अता फरमाएंगे वो अपनी शान के मुताबिक अता फरमाएंगे। तो यहाँ अजर अजीमा का वादा फरमाया कि अजर अजीम, बहुत बड़ा मुआवजा, बहुत बड़ा इनाम, बहुत बड़ा अजर उसे दिया जाएगा। लेकिन ये समझ लीजिए कि मुसलमान को बहसियत मुसलमान सबसे पहले खुद अपने आप पर पूरा इस्लाम नाफिज करना चाहिए। मैं और आप, जैसा मैंने पहले भी बात की, हम हुकूमत पे तनकीद तो करते हैं लेकिन हमारे हुक्मरान न तो गैर मुस्लिम हैं और न गैर मुल्की हैं, हम ही में से हैं। अगर एक भाई वजारत में है तो दूसरा भाई हमारे साथ खेतों में हल चला रहा है, अगर एक भाई आज वज़ीर है तो कल उसका बाप यहाँ रेवड़ चराता था। यहीं के लोग हैं, यही लोग हैं। तो बुनियादी बात तो ये है कि हमें हर एक को, जो भी कलमा गो है, उसे अपनी ज़ात की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। जिहाद वो क्या खाक करेगा, किसी गासिब के खिलाफ जिहाद तो वो करेगा जो खुद गासिब नहीं होगा। अगर हम खुद अपने दायरे इख्तियार में, जहाँ तक हमारा बस चलता है, हुकूक गसब करते हैं, नबी अलैहिस्सलाम का इरशाद है कुल्लुकुम राइन, तुम में से हर कोई हुक्मरान है। किसी का मुल्क पे हुक्म चलता है तो हम उसे बादशाह कहते हैं, लेकिन हर फर्द का किसी न किसी पे हुक्म चलता है, कम से कम अपने घर पे, अपनी बीवी बच्चों पे तो किसी का हुक्म चलता है, ये न सही तो अपने आप पे तो उसकी अपनी मर्ज़ी चलती है। हर बंदा अपनी हैसियत के मुताबिक फ़ैसले करता है। कुल्लुकुम मसूलुन रैयतिही औ कमा काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो आपने इरशाद फरमाया कि हर आदमी से उस बारे पूछा जाएगा जिन लोगों के फ़ैसले वो करता था, जो उसकी बात मानते थे, जो उसके ज़िम्मे थे।
या अगर किसी की अपनी ज़ात भी है तो अपनी ज़ात के लिए उसने क्या फ़ैसले किए। तो बुनियादी बात यह है कि अगर कोई इंसानी हुकूक गसब करता है तो उसके साथ हुकूमत इस्लामिया को कताल करना चाहिए, जंग करनी चाहिए, जिहाद करना चाहिए, ताबकते के वो उस जुल्म से बाज नहीं आ जाए। लेकिन अगर हम खुद उस जुर्म के मुर्तकिब हो रहे हैं तो जिहाद कौन करेगा और किससे करेगा। तो पहली बुनियादी बात यह है कि इस्लाम की शर्त यह है कि जो बंदा इस्लाम का दावा करता है वो खुद अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वफा करे। अगर हम खुद ही दीन से मुनहरिफ हो गए और लोगों के हुकूक छीनने वाले हो गए और आम आदमी के हुकूक छीन कर अपने लिए दौलत जमा करने में और दुनियावी मफादात में लग गए तो फिर जिहाद कौन करेगा, जिहाद पर अमल दरामद कैसे होगा। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम में से अगर दो बंदे भी किसी तरफ निकलें तो उनमें से एक अमीर होना चाहिए। तंजीम बुनियादी शर्त है दीन की। आप देखते हैं नमाज में, रोज़े में, तमाम इबादात में एक नज़म है, एक तंजीम है, कोई उसका ज़िम्मेदार होता है, दूसरे उसके कहने के मुताबिक चलते हैं। एक इमाम होता है, वो तलावत करता है, रकू व सजूद करता है, सारे मुक्तदी उसके साथ मिलकर रकू व सजूद करते हैं। हज के मौके पर आप देखते हैं कि लाखों फरजंदाने तौहीद जमा होते हैं लेकिन इमाम एक होता है और लाखों लोग उस एक शख्स की तकबीर पे रुकू और सजूद और क़याम करते हैं। तो ये तंजीम बुनियाद है, यानी बुनियादी तौर पर। और ईमान के साथ कुरान हकीम में जहाँ भी आमनु या ईमान का लफ्ज़ आया है उसके साथ अमलुस सालिहात की कैद है। ईमान क्या है? आमनु वामिलुस सालिहात, जो भी ईमान का दावा रखता है उसका अमल सालिह होना चाहिए। सलाहियत का मायार है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की ज़ाते सतुदा सिफात कि जिस काम को हुजूर ने पसंद फरमाया वो सालिह है, जिससे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमा दिया वो गैर सालिह है। मा अताकुम रसूल फ़खज़ूहु व मा नहाकुम अन्हु फ़न्तहु। जो अता करें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो सीने से लगा लो और जिससे रोक दें उससे रुक जाओ। वमन युतिअर रसूल फ़क़द अता अल्लाह, जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की इताअत की उसी ने अल्लाह की इताअत। अल्लाह करीम की इताअत हुजूर की इताअत में है, क्योंकि हुजूर कोई हुक्म ऐसा नहीं देते जो अल्लाह की पसंद के ख़िलाफ़ हो। लिहाजा यहाँ हमें ये सोचना होगा कि जिहाद बुनियादी तौर पर क्या चीज़ है। अगर कोई शख्स ये समझता है कि उसके साथ ज़्यादती हो रही है और वो एहतजाज करने के लिए कहीं बम चला देता है, कोई बंदे मार देता है, तो ये शरण जायज़ नहीं है। उसके साथ जो ज़्यादती हो रही है अगर वो हुकूमत वक़्त कर रही है तो उसे हुकूमत के सामने एहतजाज करना चाहिए। अगर कोई फ़र्द कर रहा है तो उसके सामने एहतजाज करना चाहिए। ये कहाँ की शराफत है कि ज़्यादती तो आपके साथ कोई और कर रहा है और कत्ल आप किसी और को कर देते हैं, तो आप मज़लूम से ज़ालिम बन जाते हैं। यानी आपके साथ ज़ुल्म हो रहा था, अब आपने दूसरों के साथ ज़ुल्म कर दिया। इसे जिहाद नहीं कहा जा सकता कि आप मस्जिद में गोलियां चला दें, राहगीरों पे बम बरसा दें, राह चलते लोगों को कत्ल कर दें। अब इस्लामाबाद में धमाका हुआ, वो कहा गया जी वो उस मुल्क का सफारत खाना था तो उसके, लेकिन उनका तो कोई बंदा नहीं मरा। उसमें जो लोग मारे गए वो बेचारे मज़दूर और गरीब पाकिस्तानी मुसलमान कलमा गो थे। एक कोई मज़दूर ईसाई था वहाँ जो सफाई करने वाला,
तो अब उनको कत्ल करने से कौन सा सवाब हासिल होगा या इसका क्या जवाब पैदा हो सकता है? तो ये जो हमारे मुल्क में दहशतगर्दी की वबा फैली है, ये ठीक है कि लोगों के साथ जुल्म हो रहा है, उनके हुकूक गसब हो रहे हैं, उन्हें खाने को नहीं मिलता, उनके अफराद खाना बिला वजह कत्ल कर दिए जाते हैं, उनको मार दिया जाता है, कोई उसकी सुनवाई नहीं होती। और अब तो आलम यह है कि अदालतों में जजों के सामने लोगों को गोलियां मारी जा रही हैं। अजीब आलम है, किसी जगह कोई तहफ़ रहा नहीं। लेकिन ये सारी सूरत हाल इस बात की इजाज़त किसी को नहीं देती कि वो उठकर आमतुन्नास को कत्ल करना शुरू कर दे या शहरों में बम चलाना शुरू कर दे। ये जिहाद नहीं है। जिहाद किसी ज़ाती इनाद का या किसी ज़ाती दुख के इजहार का ज़रिया नहीं है, बल्कि जहाँ आमतुन्नास अल्लाह की मखलूक के हुकूक ज़ाया हो रहे हैं और कोई एक जमात या कोई एक हुकूमत या कोई एक इदारा या कोई एक फ़र्द लोगों के हुकूक गसब करके बैठा है, तो वहाँ इस्लामी हुकूमत को फ़ैसला करना होगा कि हमें इसके ख़िलाफ़ किताल करना चाहिए। लेकिन सूरत हाल ये है कि बराए नाम इस्लामी हुकूमतें जो हैं, अगर वो ख़ुद करोड़ों लोगों के हुकूक गसब करके बैठी हैं और किसी के हक़ की परवाह नहीं करती, तो वो किताल कहाँ करेंगी, जिहाद कैसे होगा? लिहाजा ये सूरत हाल बहुत पेचीदा हो चुकी है और यहाँ निरे जिहाद का हुक्म नहीं, यहाँ तो किताल का हुक्म है ना। फल युकातिल, जब लफ्ज़ जिहाद आता है तो जिहाद तो जद्दोजहद का नाम है, अपनी इंतहाई कोशिश का नाम है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने आप के साथ जो कोशिश की जाती है अपनी इस्लाह के लिए और इबादात की अदायगी के लिए, फ़राइज़ की अदायगी के लिए, रिज़्क़ के हलाल के हुसूल के लिए, अल्लाह के इजाज़त दिए गए कामों पर, जायज़ कामों पर ख़र्च करने के लिए, तो हुज़ूर फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम कि ये जिहाद अकबर है, ये बहुत बड़ा जिहाद है। मैदान जंग में दादे शुजात देना तो एक वक्ती और लम्हाती बात होती है, कोई भी बंदा जोश में आकर लड़ जाता है, लेकिन ज़िंदगी भर अपने आप को अल्लाह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत पर कायम रखना और नाफरमानी से बचने की पूरी भरपूर और पूरे खलूस और दयानतदारी से कोशिश करना, हुज़ूर सल्लम ने फरमाया ये जिहाद अकबर है, बहुत बड़ा जिहाद है ये। इससे तो हमारी ज़रूरत इस वक्त की जो है मिन हैसुल कौम जिहाद अकबर की है कि हम पहले अपने लोगों को हुकूक दें, जो हमारे ज़िम्मे हैं, जो हमारी ज़िम्मेदारियां हैं वो अदा करें। जो लोग हमारे मुल्क में हमारे शहरी हैं, मोमिन तो मोमिन, गैर मुस्लिम के भी ज़िंदा रहने के हुकूक हैं, अपना मज़हब इख्तियार करने के हुकूक हैं। और एक हक ज़िंदा रहने का जो एक हक है ये बहुत वसी है, यानी आप ज़िंदगी का हक जिसे देते हैं उसे ज़िंदगी के वसाइल भी मुहैया करते हैं, उसे इलाज मालजे की सहूलतें मुहैया करते हैं, उसे कारोबार और रोज़गार के मौके फराहम करते हैं, उसके बच्चों की तालीम का और उनके इलाज मालजे का अहतमाम करते हैं। तो सिर्फ ज़िंदा रहने के हक़ में बहुत सारे हुकूक पोशीदा हैं। और जहाँ ये आलम हो कि अपने मुल्क के बासी और अपने मुसलमान भाई, अपने कलमा गो भाई अपने हुकूक को तरस रहे हों, उनकी जान माल आबरू की हिफाजत न की जा रही हो, तो वहाँ किताल की बारी कब आएगी और वो अल्लाह के दिए हुए हुकूक दिलाने के लिए जिहाद कब करेंगे? क्योंकि फरमाया ये किताल उन लोगों के खिलाफ होगा, अल्लज़ीना यशरून अल-हयात अद-दुनिया बिल-आखिरा, जिन्होंने आखरत को छोड़कर दुनियावी ज़िंदगी को अपना मकसद बना लिया और दुनियावी माल लूटने और दुनियावी मफाद हासिल करने के लिए हलाल हराम जायज़ नाजायज़ की परवाह किए बग़ैर जो यकसू हो गए। ऐसी मेहनत में, ऐसे किताल में जो शहीद हो गया
या जो बच रहा, दोनों सूरतों में अल्लाह उसे अजर अजीम अता फरमाए। फिरमालकुम ला तुकातिलून फी सबीलिल्लाह वलमुस्तदअफीन मिन अर्रिजाल वन्निसाए वलविल्दान الذين يقولون ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم اهلها। कि आप जिहाद कैसे नहीं करेंगे जबकि उन शहरों में जो कुफार के कब्जे में हैं, उन शहरों में ऐसे कमज़ोर लोग, ख्वातीन और बच्चे जो हिजरत नहीं कर सके, कमज़ोर थे, सेहत ठीक नहीं थी, उम्र ज़्यादा थी, कोई ना कोई कमज़ोरी लाहक थी कि वो सफ़र ना कर सके, हिजरत ना कर सके, ख्वातीन रह गईं जो ना कर सकें, बच्चे रह गए, और वो दुआ करते हैं, वो तो वहाँ भी अल्लाह को याद करते हैं और अल्लाह करीम से दुआ करते हैं, रब्बना अखरिजना मिन हाज़िल करियति ज़ालिम अहलुहा, ए अल्लाह हमें इस शहर से निजात दिलवा, इस शहर से निकाल ले जा जिसके रहने वाले लोग ज़ालिम हैं, हम पर ज़ुल्म करते हैं। वजअल्लना मिन लदुनका वलीयन वजअल्लना मिन लदुनका नसीरा, अपनी तरफ से हमारे मददगार भेज और अपनी तरफ से हमारी मदद भेज, हमारी इमदाद फरमा और ऐसे लोग भेज दे जो हमें इस ज़ुल्म से निजात दिलाएं। ये तो वक्ती तौर पर तो उस वक़्त थी जब कमज़ोर लोग मक्के मुकरमा में रह गए और मुशरिकीन मक्का उन पर मजालिम तोड़ते थे, लेकिन कुरान करीम का नुज़ूल बेशक ख़ास हो, हुक्म आम होता है। कुरान करीम के नुज़ूल में अल्लाह करीम ने यह हिकमत रखी है कि हर वाक़या, हर सवाल के जवाब में कुछ आयात नाजिल हुई, तो उससे एक फ़ायदा तो ये होता है कि वो आयत उस वाक़या के हवाले से याद हो जाती है, महफूज हो जाती है। दूसरा फ़ायदा ये होता है कि उस वाक़या के हवाले से देखें तो मफहूम की तायीन हो जाती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने उसी वाक़या को पेश नज़र रख कर अल्लाह के हुक्म से कुरान के मफाहीम मुतय्यन फरमा दिए। अब इसके बाद कोई ऐसा नहीं है जो उन हदूद से बाहर जाए जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतय्यन फरमा दिए। अगर कोई ऐसा करेगा तो वो कुरान में तहरीफ होगी, कुरान को बदलने का जुर्म होगा। तो फरमाया ऐसे लोग जो कमज़ोर थे, बीमार थे, ज़ईफ़ थे, बूढ़े थे, ख्वातीन बच्चे रह गए, उन पर मुशरिकीन मजालिम तोड़ रहे हैं और वो अल्लाह से मदद और नुसरत की दुआ कर रहे हैं, तो आप लोग कैसे जिहाद नहीं करेंगे? आपको तो जिहाद करना पड़ेगा, आपकी मजबूरी है, ज़रूरत है कि आप अल्लाह के उन बंदों को जो अल्लाह को याद करने और अल्लाह पर ईमान लाने की पादाश में सजा भुगत रहे हैं, उनको उन मजालम से निजात दिलाएं। अल्लज़ीना आमनू युकातिलून फी सबीलिल्लाह, फरमाया किताल और जंग और जिहाद क्या है? जो लोग, जिनको नूर ईमान नसीब है, वो किताल करते हैं अल्लाह की राह। अब यहाँ एक बड़ी खूबसूरत कैद लग गई किताल पर कि किताल वो जिहाद शुमार होगा, वो किताल शुमार होगा जो अल्लाह की राह में हो। अब अगर अल्लाह के हुक्म के ख़िलाफ़ हम किसी को कत्ल कर देते हैं जिसके कत्ल की इजाज़त अल्लाह करीम ने नहीं दी, तो इसका मतलब है वो फ़ी सबीलिल्लाह किताल नहीं होगा बल्कि अल्लाह के हुक्म की ख़िलाफ़ वर्जी होगी। तो ये आमतुन्नास को बाज़ारों में, गलियों में धमाके करके मार देना, कत्ल कर देना, ये फिर किस ज़ुमरे में आएगा? ये फ़ी सबीलिल्लाह तो नहीं हो सकता कि बेगुनाहों को कत्ल कर दिया जाए। और मैदान अशर में कितने लोग ऐसे उठें कि जो ये अर्ज़ करें कि बारे ला, मुझे तो पता भी नहीं मुझे किसने कत्ल कर दिया और क्यों कत्ल कर दिया, मैं तो मजदूरी करने निकला था, या मैं तो बच्चों के लिए आटा ख़रीदने निकला था, या मैं तो मरीज़ था, दवा लेने जा रहा था, वो पता नहीं किसने मुझे कत्ल कर दिया, क्यों कत्ल कर दिया, तू आदिल है, तू मुनसिफ है,
तू सब को जानता है, तू खुद ही कातिल को तलाश कर। इस आजकल की दहशतगर्दी में कितने मकतूल ऐसे हैं जो जानते ही नहीं मुझे किसने कत्ल कर दिया और क्यों कत्ल कर दिया, जिन्हें ये इल्म ही नहीं कि ये बम किसने फोड़ा, क्यों ये धमाका उसने किया और मैंने उसका क्या बिगाड़ा। तो फरमाया कताल की शर्त ये है कि जो लोग ईमानदार होते हैं, जिनका ईमान पुख्ता होता है और जिनका ईमान सिर्फ हकायत या रिवायत नहीं होता। एक मुसीबत तो ये भी है कि पैदाइश के हादसे ने हमें मुसलमान कर दिया, और ये भी अल्लाह का एहसान है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान घरों में पैदा हुए और सबसे पहले हमारे कान में अजमत इलाही की और अजान की इकामत की आवाज़ पड़ी, ये भी उसका एहसान है। लेकिन फिर इसको हमने हकीकी मानों में नहीं लिया, रिवाज के तौर पर हमने कहा कि ठीक है हम मुसलमान हैं, हमने हलाल हराम की परवाह छोड़ दी, अल्लाह की इबादत तर्क कर दी, सजदों से हमारी पेशानियां खाली हो गईं और खुशू व खुजू से दिल खाली और वीरान हो गए। तो यहाँ कैद ये अल्लाह जीना आमनू, यहाँ जिन साहिब ने तर्जमा किया है अल्लाह उन पर करोड़ों रहमत नाजिल फरमाए, उन्होंने तर्जमे में लिखा है जो लोग पक्के ईमानदार हैं, इन्होंने वो पक्के का लफ्ज़ लगा कर ये ताजीन कर दी है कि ईमानदार का मफहूम ये है कि जो सिर्फ दावा नहीं करता, अमल करता है अल्लाह अल्लाह के रसूल के अहकाम पर। वो अगर किताल करते हैं, मोमिन अगर किताल करता है तो वो अल्लाह की राह में किताल करता है, अल्लाह की रजा के लिए किताल करता है, जान देता है तो इसलिए कि मुझसे मेरा अल्लाह राजी हो, और किसी की जान लेता है तो इसलिए कि मेरे इस अमल से मेरा अल्लाह मुझसे राजी हो। अब जिसके जान लेने की अल्लाह ने इजाज़त नहीं दी, जिसको कत्ल करने की हमें इजाज़त नहीं है, उसे कत्ल करना कैसे जहाद कहलाएगा। ये तो अल्लाह करीम ने इजाज़त नहीं दी कि लोग कितने गुनाहगार भी हों लेकिन कोई उन्हें राह चलते बाजार में गली में गोली नहीं मार सकता, बम से हलाक नहीं कर सकता, छुरा नहीं घोंप सकता। किसी आदमी को आप जानती नहीं कौन है कैसा है, उसे कत्ल कर देते हैं तो फिर ये जहाद नहीं होगा, ये तो फसाद फिल अर्द है कि अल्लाह की ज़मीन पर फसाद पैदा किया जाए। और दूसरी बात जो यहाँ फरमाई वो ये है कि वल्लज़ीना कफरू, जिन लोगों को नूर ईमान नसीब नहीं है और कुफर के अंधारों में भटक रहे हैं, युकातिलून फी सबील तागूत, वो शैतान को खुश करने के लिए कत्ल करते हैं लोगों को। जो लोग जिन्हें नूर ईमान नसीब है और उन्हें पक्का खलूस अल्लाह ने दिया है, एतमाद है अपने ईमान पर, पक्के ईमानदार हैं, वो अल्लाह की रजा के लिए कत्ल करते हैं, जान देते हैं तो अल्लाह की राह में, किसी की जान लेते हैं तो अल्लाह की राह में, कि उसकी जान लेने का हुक्म अल्लाह ने दिया है, जिसकी जान लेने का हुक्म अल्लाह ने नहीं दिया उसकी जान नहीं लेते, वो उसे कत्ल नहीं करते। लेकिन जो मोमिन नहीं होते, जो काफिर होते हैं, वो शैतान की राह में लड़ते हैं, शैतान को खुश करने के लिए लड़ते हैं। तो इसका मतलब ये है कि अगर कोई शख्स बेगुनाहों का कत्ल करता है तो उसका तो ईमान भी खतरे में है। ये कुरान ने तो बेगुनाहों को कत्ल करने वालों को कुफार के ज़ुमरे में रखा है, वल्लज़ीना कफरू, यानी मोमिन से ये तवक्को कुरान करीम नहीं करता कि वो किसी बेगुनाह को कत्ल करेगा, बल्कि उसी जगह कताल करेगा जहाँ अल्लाह की रजा होगी, जहाँ अल्लाह का हुक्म होगा। और जो अल्लाह के हुक्म के अलावा किसी की जान लेते हैं वो तो शैतान का काम करते हैं, शैतान ज़मीन पर फसाद फैलाने के लिए है, वो उसका काम करते हैं, शैतान का काम करते हैं। तो फरमाया मोमिनीन के लिए ये हुक्म है फ़कातिलु औलिया शैतान, कि ये जो शैतान के साथी हैं इनके साथ किताल किया जाए और इन्हें शीतनत से और शीतनत फैलाने से रोका जाए, जुल्म को फैलने से रोका जाए।
जिहाद या किताल क्याम अमन के लिए है, लोगों के हुकूक की बहाली के लिए है, न कि लोगों के हुकूक छीनने के लिए या उनकी जानें लेने के लिए या उनके माल लूटने के लिए। ये जिहाद नहीं है। और मोमिनीन को हुक्म है फ़कातिलू औलिया शैतान, शैतान के दोस्तों से, ऐसे लोगों से जो शैतानी काम करते हैं, गोया उन्होंने शैतान से दोस्ती कर ली है, जो उसके काम को आगे बढ़ा रहे हैं। ज़मीन पर फसाद फैलाना और अल्लाह की मखलूक को ईज़ा देना और उन्हें गुमराह करना, ये तो शैतान का मिशन था। और जो लोग उसके मिशन में उसका हाथ बटा रहे हैं, वो गैर शऊरी तौर पर उसी के दोस्त बन गए। तो ऐसे लोगों के साथ किताल किया जाए। अब यहाँ हम अपनी बात करें, अपने मुल्क की बात करें, तो अब यहाँ ये फैसला करना कि कौन अल्लाह की राह पे खड़ा है और कौन शैतान के साथ खड़ा है, हमारे लिए तो अब ये भी मुमकिन नहीं रहा। यहाँ तो ऐसी ही मखलूक भी आ गई है, ऐसे लोग भी हैं जिनके हाथों में तस्बीह भी है, दाढ़ियाँ भी रखी हुई हैं, वक्तन फवक्तन लोगों को दिखाने के लिए सजदे भी कर लेते हैं, लेकिन लोगों का माल लूटने से बाज नहीं आते, लोगों को कत्ल करने से बाज नहीं आते, लोगों को ईज़ा देने से बाज नहीं आते। यहाँ क्या तायीन होगी कि किसके खिलाफ कौन जिहाद करे। जिहाद के लिए पहले तो एक माशरा ऐसा तरतीब दिया जाए जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के अहकाम पर कारबंद हो, और फिर जो लोग शैतानी आमाल करते हैं उनके खिलाफ वो किताल करें। फरमाया शैतान के जो चेले चांटे हैं और जो शैतान से दोस्ती करते हैं उनके खिलाफ लड़ने से घबराओ मत, इसलिए कि इन्ना कैदा शैतान काना ज़ईफ़ा, शैतान की जो तदबीरें होती हैं वो कमज़ोर होती हैं, उनमें जान नहीं होती। एक फ़र्द के साथ अज़मत इलाही है, ताईद बारी है, और दूसरे के साथ शैतान की ताईद है, तो ज़ाहिर है शैतान की ताईद अल्लाह के मुकाबले में तो बहुत कमज़ोर होगी। हम इसे उमूमी तौर पर ले लेते हैं कि शैतान की तदबीरें कमज़ोर होती हैं, लेकिन याद रखें ये उन लोगों के लिए कमज़ोर होती हैं जो तदबीर इलाही पे अमल करते हैं, जिन्हें अल्लाह की ताईद नसीब होती है, जिनके साथ अल्लाह की मदद और नुसरत होती है, उनके लिए शैतान की तदबीरें कमज़ोर होती हैं। अलम तरा इलल लज़ीना क़ीला लहुम कुफ़ू अयदियकुम वअक़ीमुस्सलाता वआतुज़्ज़का, मैं आपने उन लोगों को नहीं देखा जिन्हें जिहाद की इजाज़त नहीं थी। कैसे अजीब लोग थे वो, जिन्हें अल्लाह ने फरमाया था कि अपने हाथों को रोक के रखो, कुफू है दिया को हाथों को थामे रखो। 13 बरस मक्के मुकरमा में जिहाद की इजाज़त नहीं थी, किताल की इजाज़त नहीं थी। तो फरमाया वो क्या लोग थे कि एक दिन, दो दिन, एक साल नहीं, 13 बरस बड़े से बड़ा जुल्म सहते रहे और उफ नहीं की, अल्लाह करीम की इताअत करते रहे, अल्लाह की याद दिलों में बसाए रखी, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जाने फिदा करते रहे, और उन्हें हुक्म था कि मुसलाता वातुज़्ज़का, अरकान दीन पर अमल करो, नमाज़ें अदा करो, ज़कात अदा करो। मतलब यह है कि अरकान दीन पर अमल करते रहो और अभी तुम्हें हाथ नहीं उठाना। तो 13 बरस तक किसी ने हाथ नहीं उठाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल्ला शरीफ में जलवा फरोश थे मक्की ज़िंदगी में। गालिबन हज़रत अली बिन हातम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हातम ताई के बेटे जो मुशर्रफ़ बा इस्लाम हो गए थे, और हातम ताई का कबीला बनू तय जो है ये बड़ा लूट मार करने वाला और डाकुओं का कबीला था। तो उन्होंने अर्ज़ की कि आप अल्लाह के रसूल हैं,
और ये थोड़े से जो आपके जानसार मक्का मुकरमा में, इन पर तो मुशरकीन मक्का ने मजालिम की हद कर दी। किसी को गरम चट्टान, उसके गरम रेत पे लिटा के ऊपर चट्टानें रखी जा रही हैं, किसी को गरम लोहे से दागा जा रहा है, किसी के जिस्म पे आग जलाई जा रही है, किसी को गरम करके सलाखें चबोई जा रही हैं। तो ये कब तक चलेगा? आप अगर अपने हाथ मुबारक उठा दें और इन कुफार के हक में बददुआ कर दें तो ये तबाह हो जाएंगे और मोमिनीन की जान बच जाएगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अदी, घबरा नहीं, अगर तू जिंदा रहा तो तू देखेगा कि ये सारे मजालिम मिट जाएंगे। ऐसा अमन कायम होगा कि एक अकेली खातून, एक बुढ़िया रुबल खाली से चलेगी। अरब के जनूब में एक बहुत बड़ा सहरा है जिसे रुबल खाली कहते हैं, वहाँ से अकेली चलेगी, बैतुल्ला आएगी, यहाँ तवाफ करेगी और अकेली वापस जाएगी, और उसे कोई नहीं छेड़ेगा, कोई उससे माल नहीं छीनेगा, कोई उसका रास्ता नहीं रोकेगा। तो वो फरमाते हैं मैं हैरान हो गया और मैं सोच रहा था कि अगर ऐसा होगा तो ये बनू तय के डाकू कहाँ जाएंगे? अगर बनू तय भी रास्ते में बैठा है तो ये कैसे आएगी? फिर नबी करीम सल्लम के विसाल के बाद आखिरी उम्र में बूढ़े थे आप और मक्के मुकरमा में बैतुल्ला शरीफ में तशरीफ़ रखते थे तो एक खातून तवाफ़ कर रही थी और उसकी बगल में एक कोठली भी थी, तो आपने उसे रोक लिया और पूछा कि मुअज्जज़ खातून आप कहाँ से आई हैं? उसने कहा रुबल खाली से आई। आपके साथ कौन था? उसने कहा अल्लाह साथ था, तो कोई नहीं। वापस भी जाएंगी, वापस भी जाऊंगी, तो हमरा कौन है? अल्लाह है साथ, कोई नहीं। आपको किसी ने नहीं कुछ कहा? किसी ने कुछ नहीं कहा। हज़रत अदी फरमाते थे कि नबी करीम सल्लम ने जो बात मुझे उस वक़्त इरशाद फरमाई थी वो मैंने अपनी आँखों से अपने बुढ़ापे में देखी कि ऐसा अमन हो गया था रूए ज़मीन पर पूरे जज़ीरा नुमाए अरब में कि किसी एक बुढ़िया को भी इतना सफ़र करते हुए अकेले कोई डर खतरा नहीं। तो फरमाया वो भी तो कैसे अजीब लोग थे, वो भी तो इंसान थे जिन्हें अल्लाह ने कहा कुफू है दिया कुम, तुम्हें अपना हाथ नहीं उठाना, उन्होंने अपना हाथ नहीं उठाया और अल्लाह की इबादत और अरकान दीन अदा करते रहो तो वो करते रहे। फलम्मा कोतब अलैहिम मुल्क किताल, जब उन्हें उन पर किताल फर्ज हुआ, और ये हिजरत मदीना मुनव्वरा के बाद हुआ, और ये बड़ी अजीब बात है कि जब तक कोई जमात, कोई ताकत इब्तदा में ज़ेरे बार होती है, मुश्किलात में गिरफ्तार होती है, तो उसमें मुनाफिकीन नहीं होते, मुखलिसीन होते। लेकिन जब वो उस बोझ से निकल जाए और उसके पास इक्तदार आ जाए, ताकत आ जाए, तो फिर दुनियावी मफाद हासिल करने वाले भी साथ शामिल, फिर मुनाफिकीन भी शामिल हो जाते। मदीना मुनव्वरा में जब रियासत इस्लामी की बुनियाद पड़ी तो मुनाफिकीन भी दल आए, लेकिन फरमाया वो दूध का दूध और पानी का पानी अलग हो गया कि जब जिहाद फर्ज कर दी गया, फलम्मा कुतिब अलैहिम अल-क़िताल, जब उन पर किताल फर्ज हो गया, इज़ा फरीकुम मिनहुम यख्शौन अन्नास कख़शियतिल्लाह व अशद्द खशिया, तो जो मुनाफिकीन ईमान का लिबास ओढ़ कर शामिल हुए थे वो सामने आ गए, वो लोगों से इस तरह डरते थे जैसे अल्लाह से डरना चाहिए, बल्कि उससे भी ज्यादा लोगों से डरते थे। वकालू रब्बाना लिम कतबता अलैना अल-क़िताल, और कहते थे या अल्लाह ये तूने हम पर किताल क्यों फर्ज कर दिया, हमें लड़ने का हुक्म क्यों दे दिया, लौला अख़रतना इला अजलिन करीब, हमें कुछ दिन आराम से रहने दिया होता। ये मुनाफिकीन की बात। वो मोमिनीन तो ऐसे थे कि हर हाल में उन्होंने अल्लाह की इताअत की, लेकिन मुनाफिकीन क्योंकि सिर्फ दुनियावी मफादात के लिए कलमा पढ़ता है, तो फरमाया जब उन्होंने ये कहा कि कुछ अरसा तो हमें आराम से रहने दिया होता, तो फरमाया कुल मताउ दुनिया कलील, दुनिया में जितना भी रह लो, दुनिया का जितना भी माल जमा कर लो, दुनिया में जितना भी वक़्त गुजार लो, दुनिया की दौलत हमेशा कलील ही रहेगी।
किसी के पास कसीर नहीं होती, किसी के पास जायद नहीं होती। हर बंदा जितनी भी दौलत जमा कर ले फिर वो ज़रूरतमंद ही रहता है। वल आखिरत खैरुन लिमन इत्तका, और जो अल्लाह के साथ जिनका रिश्ते कल्ब उस्तवार है उनके लिए तो आखिरत अल्लाह का इनाम है, तुम आखिरत से डरते क्यों? वला तुज़लमून फतीला, और किसी पर ज़रा बराबर ज़्यादती नहीं की जाएगी। लिहाजा अगर दावे ईमान है तो अब जाने पेश करो, जान का नजराना दो। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين الله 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 हज़रत अमीर मोहम्मद अकरम आवान मद्य ज़िल्लहुल आली दारुल इरफान मिनारा ज़िला चकवाल में सालहा साल से कुरान व हदीस के ऊपर खिताबात कर रहे हैं और सिलसिले नक्शबंदिया उवैसिया के मुताबिक लोगों को ज़िक्र इलाही की तरबियत दे रहे हैं। वो कुरान पाक की तफसीर तरतीब वार बयान कर रहे हैं। तफसीर कुरान को वो मौजूदा मुल्की और बैनुल अक्वामी हालात के मुताबिक बयान करते हैं। मोटरवे से कलर कहार के इंटरचेंज से निकलते हुए कलर कहार की झील से होते हुए मियानी बोछाल और नूरपुर से गुजरते हुए दारुल इरफान मिनारा पहुंच सकते हैं। हज़रत अमीर मोहम्मद अकरम आवान ने बच्चियों और बच्चों की दीनी और दुनियावी तालीम के लिए सिकारा अकेडमी के नाम से एक दरसगाह भी कायम की है, जिसका इफ्तिताह मुल्क पाकिस्तान के सदर जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक ने अपने दस्ते मुबारक से किया था। वो तमाम अहबाब जो इस्लाम की तलब रखते हैं उनसे गुजारिश है कि दारुल इरफान मिनारा ज़िला चकवाल में अमीर मोहम्मद अकरम आवान साहब के खिताबात से मुस्तफीद हों। वो हर जुमे को नमाज से पहले बयान फरमाते हैं। हर माह की पहली इतवार को माहाना इज्तिमा होता है जिसमें आप खुसूसी खिताब फरमाते हैं और पाकिस्तान के चारों सूबों से अहबाब इस इज्तिमा में शिरकत करते हैं। इसके अलावा यहाँ साल में दो मरकजी इज्तिमात भी होते हैं, एक रमज़ानुल मुबारक में एतिकाफ का इज्तिमा और दूसरा जुलाई और अगस्त में 40 दिन का इज्तिमा होता है जिसमें रूहानी तरबियत की जाती है। अपना खून सीमाब देकर इतना हम कर जाएंगे, नाम आका का चमन में फिर रकम कर जाएंगे।